इस के चुनाव में पंजाब का मुख्यमंत्री हिंदू हो ऐसी हमारी स्पष्ट मांग है जो भी कोई पॉलिटिकल पार्टी अपना हिंदू चेहरा लेकर के आएगी हम सारे हिंदू संगठनों के साथ मिलकर के उसी पार्टी को सपोर्ट करेंगे पंजाब के अंदर मुसलमानों की जनसंख्या बढ़ रही है ईसाइयों की जनसंख्या बढ़ रही है वो जनसंख्या बढ़ा करके यहाँ का संतुलन खराब कर रहे हैं तो यहां भी जनसंख्या वृद्धि का जो कानून है वो सख्त लागू होना चाहिए जैसा अभी योगी जी ने किया है 2022 ਦੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਤੇਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਅੱਜ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਰੋਡ 'ਤੇ ਯੂناਇਟਿਡ ਹਿੰਦੂ ਫਰੰਟ ਦੇ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਵਿਖੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੈ ਭਗਵਾਨ ਗੋਇਲ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੋਇਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹਿੰਦੂ ਚਿਹਰਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਜੈ ਭਗਵਾਨ ਗੋਇਲ ਹਾਂ ਯੂناਇਟਿਡ ਹਿੰਦੂ ਫਰੰਟ ਦਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਧਖਸ਼ੂ और राष्ट्रवादी शिवसेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ आज मैं रविंदर अरोड़ा जी के भोग के सिलसिले में लुधियाना आया हूँ इस मौके पर मैं कुछ बात पंजाब के लोगों से कहना चाहता हूँ बरसों बरसों से हम पंजाब के लोग आतंकवाद को झेल रहे थे झेला है भुगता है बहुत सी जाने भी गई हैं जब चुनाव का वक्त आता है मिट्टी मिट्टी गोली दे करके पंजाब के हिंदुओं के साथ बात की जाती है आज यूनाइटेड हिंदू फ्रंट का यह स्पष्ट मानना है कि जो पंजाब में आने वाले चुनाव हैं इस बार के चुनाव में पंजाब का मुख्यमंत्री हिंदू हो ऐसी हमारी स्पष्ट मांग है इससे पहले भी पंजाब में कई बार हिंदू मुख्यमंत्री रह चुके हैं इस बार भी पंजाब का मुख्यमंत्री हिंदू हो ये हमारा स्पष्ट एजेंडा है जो भी कोई पॉलिटिकल पार्टी अपना हिंदू चेहरा ले करके आएगी हम सारे हिंदू संगठनों के साथी मिल करके उसी पार्टी को सपोर्ट करेंगे नंबर एक नंबर दो पिछले चुनाव में कैप्टन साहब ने घोषणा की थी कि आतंकवाद के काले दौर में जो लगभग तीस हजार हिंदू लोग मारे गए उनको भी वही सुविधाएं वही योगदान वही सहायता दी जाएगी जो चौरासी के दंगों में मारे गए सिखों को दी जा रही हैं दी गई हैं आज तक सिखों को लगभग चालीस चालीस पचास लाख रुपया दिया जा चुका है जिसका हमें कोई विरोध नहीं है मगर हमारा ये मानना है कि हमारे हिंदुओं को किसी को पचास हजार किसी को पच्चीस हजार किसी को एक लाख किसी को ना भी दे के टाल दिया गया क्या हमारा खून खून नहीं है खून तो सबका एक है अगर उनका खून लाल है तो हमारा भी खून लाल है जो सुविधाएं उनको दी हैं वो सुविधाएं हमारे को भी मिलनी चाहिए अगला हमारा प्रश्न है कि पंजाब में भी धर्मांतरण हो रहा है यहाँ पर ईसाई मशीनरियाँ और मुसलमान हमारे भोले वाले लोगों को बहला के फसला के धर्मांतरण करवा रही हैं जिस तरह से योगी जी ने धर्मांतरण कानून पास कर दिया यूपी में वो पंजाब में भी होना चाहिए पंजाब के अंदर मुसलमानों की जनसंख्या बढ़ रही है ईसाइयों की जनसंख्या बढ़ रही है वो जनसंख्या बढ़ा करके यहाँ का संतुलन ख़राब कर रहे हैं तो यहाँ भी जनसंख्या वृद्धि का जो कानून है वो सख्त लागू होना चाहिए जैसा अभी योगी जी ने किया है और पंजाब के अंदर जो जैसे हमारे मंदिर मंदिरें हजारों हजारों मंदिर हैं जैसे गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बनी हुई है ऐसे एक मंदिर कमेटी बने इसके साथ साथ जो लोग आतंकवाद के खिलाफ लड़ रहे हैं मजबूती से खड़े हो रहे हैं उन सारे हमारे साथियों को सुरक्षा व्यवस्था का मजबूत प्रबंध यहाँ की सरकार को करना चाहिए ये यूनाइटेड हिंदू फ्रंट की मांग है और हम इस बार चुनाव में गांव गांव जाएंगे शहर शहर जाएंगे गली गली जाएंगे पूरे पंजाब के लोगों को एक्टिव करेंगे खड़े करेंगे और जगह जगह पर यूनाइटेड हिंदू फ्रंट की इकाइया खड़ी करके इस बार पंजाब का मुख्यमंत्री हिंदू ही हो इसके लिए हम कटिबद्ध हैं और पूरा संघर्ष किया जाएगा हमारा लक्ष्य है कि पंजाब का हिंदू मुख्यमंत्री हिंदू हो और पंजाब के तीस हजार परिवारों को वही सुविधाएं मिलें जो चौरासी के दंगों में मारे गए सिख परिवारों को मिली हैं इसी एजेंडे के साथ यूनाइटेड हिंदू फ्रंट पूरे पंजाब में अपना कार्य करने वाला है लाइव देश चैनल के लिए लुधियाना से अजय पाहवा की रिपोर्ट